अस्सलाम वालेकुम। ये जो पीछे देख रहे हैं जनाब, ये है रॉकी माउंटेंस के फुट हिल्स और लोग यहाँ पर पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं। बड़ा खूबसूरत मौसम है, आसमान देखें कितना नीला है और ये बड़ी प्यारी फुट हिल्स हैं। लोग यहाँ पर हाइकिंग के लिए भी जाते हैं अक्सर लोग। तो बहुत ही खूबसूरत टाउन है, इसको कहते हैं बोल्डर। तो इसी तरह का एक चैनल है पाकिस्तान में जो पैराग्लाइडिंग के लिए बना हुआ है, क्रॉनिकल्स, पैराग्लाइडिंग क्रॉनिकल्स, वो भी ज़रूर देखें।